प्रदेश के पाली व सिरोही जिले में मौसम विभाग की भविष्यवाणी सही साबित होती नजर आई। आज पाली व सिरोही जिले के कई क्षेत्रों में अचानक मौसम ने ली करवट और पाली और सिरोही जिले के कई क्षेत्रों में धूल भरी आंधी, तेज हवाओं के चलने के साथ कई जगह रिमझिम बारिश भी हुई। इससे जगह जगह बिजली भी गुल हो गई। पाली जिले के कई क्षेत्रों में गर्मी में सावन का एहसास हुआ और तेज हवाओं के बीच कई जगह रिमझिम बरसात भी हुई। भीषण गर्मी में अचानक बदलने मौसम होने से ग्रामीणों को गर्मी से राहत मिली है। वहीं किसानों की गेहूं की फसलों की कटाई होने से नुकसान का अंदेशा हो रहा है। मौसम बदलने से शादी विवाह समारोह में खलल पड़ा, जिससे जगह जगह धूल के उड़ते गुब्बारे, कहीं बूंदाबांदी से वाहन चालकों की मुसीबतें बढ़ती दिखी।